Hi guys, welcome back to my channel Treyank Manmoji. In this video, we are going to learn 10-line essay on parrot. So let's start. Parrot is a very beautiful bird. It has two legs, two wings, a beak, a neck, and a medium feathers tail. It is a talking bird. It is found in different colors. Its voice is very sweet. Its favorite food green chili and fruits. It flying speed very fast. Parrots are good learners. It lives on trees as well as people keep it as a pet. The parrot life is 15 to 80 years. फ्रेंड्स, अब हम जानेंगे इसका मीनिंग हिंदी में। पैरट एक बहुत खूबसूरत पक्षी है, तोता, जिसके दो पैर, दो पंख, दो उड़ने वाले पंख, एक चोंच, एक गला और एक मीडियम तरह का पूंछ रहता है जो पंख वाला होता है। ये तोता बात करता है, बात करने वाले तोते होते हैं। ये हमें अलग अलग कलर्स के दिखते हैं। इनकी जो आवाज़ होती है बड़ी ही मीठी रहती है। इन्हें खाने में, फूड में चिली, मिर्ची और फल ज़्यादा पसंद है। ये इनकी जो उड़ने की जो क्षमता रहती है बहुत ही तेज़ रहती है। तोता बहुत ही अच्छे से समझ सकता है। ये झाड़ों में रहने, पेड़ों में रहने के साथ साथ इंसान इसे घर पे भी एक पालतू पक्षी की तरह पालता है। इनकी जो लाइफ है, मतलब ज़िंदगी है, वो 5 से 80 साल तक का होता है। थैंक यू फ्रेंड्स एंड धन्यवाद। अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।